अगर आप फ्यूल बचाने को लेकर सीरियस हैं, तो आपको अपने स्पार्क प्लग्स चेक करने चाहिए। ये टाइनी होते हैं, प्राइसी होते हैं और पावरफुल होते हैं। इन्हें स्किप मत करो। स्पार्क प्लग्स छोटी सी स्पार्क बनाते हैं जो फ्यूल को जलाती है ताकि आपका इंजन स्टार्ट हो और स्मूथली चले। टाइमली चेंजेस स्किप करने पर आपको मिसफायर्स, लो माइलेज, हार्ड स्टार्ट्स, वीक पिकअप और हायर फ्यूल बिल्स मिलेंगे। कॉपर प्लग्स को हर 20,000-30,000 किलोमीटर पर बदलना चाहिए। इरिडियम या प्लैटिनम 60,000 या 100,000 किलोमीटर तक चल सकते हैं। प्राइस आपकी कार के हिसाब से करीब 150 से 800 रुपए पर प्लग। बॉटम लाइन ये है कि वॉर्न प्लग्स को रिप्लेस करना बेहतर परफॉर्मेंस और फ्यूल सेविंग्स के लिए एक चीप इंश्योरेंस है। इन्हें स्केड्यूल पर चेक करो, वरना बाद में कॉस्टली इंजन प्रॉब्लम्स का रिस्क रहेगा। क्विक कार टिप्स के लिए फॉलो करें और अपने इंजन को खुश रखें।